ये देखिए, जितनी भी ग्रीन ग्रिल है ये सब बजती है। ये आवाज़ करता है सारा। एसी भी आवाज़ करता है, पर सिर्फ वॉल्यूम में दिखा दूँ फिर से, सिर्फ 5% वॉल्यूम। अब बेस देखिए कितना तगड़ा दे रहा है। अब ये देखिए, अब बेस आप देखिए, इसको 10 पे कर दिया मैंने। ये देखो, आप बेस पर देखो कितना बेस आ रहा है यार। अल्टीमेट को तो आप कंट्रोल ही नहीं कर सकते घर के अंदर, और जिस पे है वो बता सकता है।